दोस्तों, मैं मोहम्मद राशिद बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। उम्मीद करता हूँ सब भाई दोस्त ठीक होंगे और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि रोज़ की मज़ीद अच्छी वीडियो भाइयों को मिलती रहेगी। ये माशाल्लाह आज मंडी लगी और मैं आपको मुंदियाँ दिखाऊंगा, एक से बढ़कर एक चीज़ें लाजवाब। ये देखो माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ें होंगी, इंशाल्लाह आएगा और जायज़ मुनासिब कीमत में इंशाल्लाह से जानवर मिलेंगे और खूबसूरत माशाल्लाह सारे ओरिजिनल। इंशाल्लाह मैं आपको इनके रेट भी बताऊँगा, ये किस रेंज में आपको मिलेंगी, सस्ती मिलेंगी महंगी मिलेंगी, इंशाल्लाह वो आज मैं इंशाल्लाह आपको बताऊँगा भाइयों को। और जायज़ मुनासिब कीमत होगी, कीमत ज़्यादा नहीं होगी इंशाल्लाह। चीज़ें भी एक नंबर पहले नंबर पे खड़ी हुई है जोड़ी गब्बा ने दोनों माशाल्लाह। इसका मुंह देखें, नाक इसका देखें, ये दोनों गब्बा ने 3.5 महीने के। वो भी एक कर जरा आगे एक कर 3.5 महीने के बने। जिस पे को चाहिए ये जोड़ी मिल जाएगी, जिस पे की जोड़ी चाहिए 50,000 की है फाइनल। 3.5 महीने के बने चीज़ें जोड़ी माशाल्लाह। ये देखें ये जोड़ी 50,000 में मिल जाएगी। ये पहले नंबर पे आ रही है, खूबसूरत है माशाल्लाह दोनों। जिस मैंने भी लेनी है। और ये खड़ी हुई है माशाल्लाह नुकरी, ये जिस पे को चाहिए ये भी मिल जाएगी 25,000 में, खूबसूरत है माशाल्लाह। ये देखें और यहाँ पे कुछ खड़ी हुई है, आप को ये दिखा दूँगा। ये कट्ठे खड़ी हुई है माशाल्लाह, जड़ है। जिस पे को चाहिए राब्ता करेगा, जड़ कट्ठे इंशाल्लाह मिल जाएगा। और है माशाल्लाह सारे खूबसूरत है बिल्कुल, एक से बढ़कर एक चीज़ें चीज़ें लाजवाब चीज़ें होंगी। और ये माशाल्लाह जड़ खड़ा हो, जिस पे को चाहिए 18,000 में मिल जाएंगे। खूबसूरत बटे माशाल्लाह मुंदियाँ सारी बिल्कुल 2 4 6 8 10 12 14 15 16 है माशाल्लाह। 16 के 16 18,000 में मिल जाएंगे और खूबसूरत है माशाल्लाह सारी बिल्कुल। जिसमें एक नंबर होंगी गारंटी की। ये सारी क्रॉस हो गई है गब्बन, इसमें कोई नहीं है। एक दो गब्बन है लेकिन चलो वो भी कटे के रेट में। चीज़ें माशाल्लाह अच्छी हैं, खूबसूरत है। और मैं आप भैया को इंशाल्लाह आज अच्छी से अच्छी जो मुंदियाँ इंशाल्लाह दिखाऊँगा। ये चीज़ें माशाल्लाह देखें लाजवाब चीज़ें होंगी जो भी इंशाल्लाह होंगी। खूबसूरत है। और मैं आप भैया को इंशाल्लाह आज अच्छी से अच्छी जो मुंदियाँ इंशाल्लाह दिखाऊंगा। ये चीज़ें माशाल्लाह देखें लाजवाब चीज़ें होंगी जो भी इंशाल्लाह होंगी गारंटी के साथ। ये माशाल्लाह चीज़ें देखें 2 4 6 8 9 है माशाल्लाह, खूबसूरत है माशाल्लाह 9 की 9। और ये बाबा जी के पास खड़ी हुई हैं 2 4 6 8 9 खड़ी हुई हैं। इसमें से 4 गब्बन है और 5 खाली है। दादा और क्या कितने दिन सारे इकट्ठे 30,000 मांग रहे हैं बाबा जी। ये माशाल्लाह इसके पास खड़ी हुई है। 4 खीरे हैं, 2 डूंदे हैं, 1 चौकी है, 2 चिकिया हैं, 2 1 डूंदी है, 1 चौकी है, 2 चिकिया, 4 खीरे। ठीक है गब्बन की दिया 5 गब्बन है, 4 खाली हैं और 30,000 कह रहे हैं। ये तकरीबन मिल जाएंगी 22-23,000 के हिसाब से। चीज़ें माशाल्लाह अच्छी हैं बिल्कुल लाजवाब चीज़ें हैं। ये देखें सारी माशाल्लाह। मामा मुँह ही नहीं होते करा, मुँह ही नहीं होते कर। ये देखें चीज़ें माशाल्लाह खूबसूरत है और अच्छी हाइट में, डबल हड्डी में। ये देखें वेल, ये किसी भाई को इकट्ठे चाहिए 8 की 8 इंशाल्लाह मिल जाएंगी 22-23,000 के हिसाब से। ठीक है ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत है माशाल्लाह सारी 8 के 8 9 के 9 माशाल्लाह खूबसूरत हैं, डबल हड्डी में है और मूंग की माशाल्लाह अच्छी है, खूबसूरत है। 22-23 के हिसाब से मिल जाएंगे। और यहाँ पे माशाल्लाह खड़ी हुई है, ये खड़ी हुई है। ये देखें चीज़ें माशाल्लाह जो भी होगी बिल्कुल एक नंबर चीज़ होगी, गारंटी के साथ होगी इंशाल्लाह। ये भी माशाल्लाह अच्छी है, खूबसूरत है। कितने है जोड़ी कितने दी है? हाँ 70,000 मंगता आप भाई धंधे ढूंढ। ठीक है ओबरी का वो चौकी है ठीक मैं पहले चौकी है। ठीक है जोड़ी का 70,000 मांग रहे हैं, जोड़ी 50 में दे तो बेस्ट है माशाल्लाह, दोनों अच्छी हैं, खूबसूरत है माशाल्लाह। लेकिन चीज़ें माशाल्लाह अच्छी होंगी। और यहाँ पे कुछ खड़ी हुई है माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ें होंगी एक से बढ़कर एक। ये चीज़ें माशाल्लाह देखें लाजवाब है बिल्कुल। जिस मैंने भी लेनी है राब्ता करेंगे इंशाल्लाह मिल जाएंगे। खूबसूरत जानवर माशाल्लाह हमारे पास होती है। और मंडी माशाल्लाह काफ़ी सारी खड़ी हुई है। अभी तो मंडी का एंड है, मंडी